नमस्कार, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं केकेएन न्यूज, जो आपको निष्पक्ष सच्ची खबरें सबसे पहले केकेएन न्यूज पर मिलती है। भरतपुर में जाट समुदाय की हुंकार रैली, आरक्षण की मांग दिल्ली तक गूंजेगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के गृह जिले भरतपुर में आज 29 जून जाट समाज की बड़ी रैली आयोजित की जा रही है। ये हुंकार रैली जाटों की ओबीसी आरक्षण की मांग के साथ केंद्र और राज्य सरकारों तक एक प्रभावशाली संदेश पहुंचाएगी। रैली का आयोजन डेरा मोड़ आगरा जयपुर हाईवे पर होगा, जिसमें हजारों जाट समाज के लोग शामिल होंगे। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आरएलपी के सांसद हनुमान बेनीवाल ने अपने सोशल मीडिया एक्स पोस्ट के माध्यम से जानकारी दी कि जयपुर के जालूपुरा क्षेत्र स्थित उनके आवास से सुबह 10 बजे रैली का शुभारंभ होगा। रैली का रूट भरतपुर, धौलपुर और डींग जिलों से होकर गुजरेगा और डेरा मोड़ पर जनसभा के रूप में समाप्त होगी। बेनीवाल ने कहा, भरतपुर मुख्यमंत्री का गृह नगर है। यहाँ के लोग अपने आदर्शों के लिए जिद्दी माने जाते हैं। 29 जून को हम जो हुंकार भरेंगे उसकी गूंज दिल्ली तक सुनाई देगी। आरक्षण कब सोचा था और क्यों रोका गया? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश जैसे 9 राज्यों में जाट समुदाय को ओबीसी आरक्षण मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई और आखिरकार ये आरक्षण रद्द कर दिया गया। राज्य सरकार ने इसके जवाब में एक समिति गठित की और राज्य स्तर पर आरक्षण लागू किया, लेकिन केंद्र द्वारा कोई निर्णय अभी तक नहीं लिया गया। आरएलपी के संस्थापक हनुमान बेनीवाल ने स्पष्ट कहा, जाट समाज की मांग बिल्कुल जायज है और इसे मान्यता मिलनी चाहिए। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार से अपील की कि वे जाट समाज की आवाज को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसका उत्तर दें। राजनीतिक और सामाजिक महत्ता इसे एक क्षेत्रीय आंदोलन मात्र न समझकर राजनीति की दिशा में एक बड़ा कदम माना जा रहा है। यदि ये रैली शांतिपूर्ण और संगठित ढंग से आयोजित होती है तो राज्य और केंद्र पर दबाव और मजबूती से आरक्षण समझौते की संभावना बढ़ सकती है। राजस्थान की राजनीति में जाट समाज एक अहम समुदाय है, जिसकी मांगों को अनदेखा नहीं किया जा सकता। इस रैली से ये संदेश जारी होगा कि ओबीसी आरक्षण जाटों के अधिकार और पहचान का मुद्दा है। ताज़ा खबरों के लिए केकेएन न्यूज पेज को फॉलो करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना न भूलें। अगर आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा के माध्यम से देख रहे हैं तो फॉलो, कमेंट करना न भूलें।